बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे जी। तो आज जी मैंने रात को डिनर पे बुलाया था अपनी सिस्टर को। बस जी आज मैंने सुबह सुबह ही नाश्ते के फ़ौरन बाद जो है वो दावत की तैयारी स्टार्ट कर ली थी। बस जी मैंने जो है ना सुबह नाश्ते के फ़ौरन बाद में मार्केट चली गई। ये कुछ मुझे वेजिटेबल्स चाहिए थी, जिसमें ये जी था शिमला मिर्च और कैरेट। और बस ये जी मैंने बास्केट्स में निकाली और उसके बाद मैक्रोनी थी ये। अच्छा जी आज मैं जो है वो दावत में 3 to 4 जो है वो डिशेस बनाऊंगी, जिसमें बीफ जो है वो शोरबे वाला होगा, उसके बाद चिकन शशलिक होगा, और फिर जी थर्ड जो डिश है वो है क्रीमी वाइट सॉस पास्ता। मीठे में जी जो है वो कस्टर्ड बिस्किट वाला होगा। तो ये जी हमारी आज की दावत की होंगी 4 डिशेस। और ये जी अब मैदा जो था ये भी मैंने इस तरह से बॉक्स में निकाल के सब चीज़ें जो है वो मैंने समेटी। अच्छा ये जो व्लॉग तो है वो थोड़ा सा हो गया है लेट, और ये जी मैंने एक दफ़ा पहले भी इसको अपलोड करने की कोशिश की है, लेकिन आजकल हमारे यहाँ नेट का इतना ज़्यादा इशू चल रहा है कि इसको आज मैं दूसरी दफ़ा इसकी वॉइस ओवर करके इसको दूसरी दफ़ा अपलोड करने की कोशिश कर रही हूँ कि अल्लाह करे कि आज ये अपलोड हो ही जाए। बस ये अब ये दूध में कोई 1.5 kg लाई थी, ये मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया था, ये मीठे के लिए लाई थी। और उसके बाद जी फिर मैं ये जो वेजिटेबल्स ये कट कर ली थी, बीफ और जो चिकन था वो मैंने डीप फ्रोस्ट होने के लिए रख दिया था, और लहसुन अदरक वगैरह आनियन सब चीज़ें जो वो मैंने रेडी कर ली थी। और ये जी आप देख सकते हैं 1 kg मैंने मिल्क लिया था ओपन, जो कि फुल क्रीमी था। उसके अंदर मैंने 1 पैकेट पाव वाला ओलपुर का डाला, और उसमें जी मैंने डाले थे काजू और बादाम पीसे हुए 2 से 3 स्पून डाला होगा, नारियल डाला है। उसके बाद जी जब इसमें उबाल आया शुगर डाल दी, और अब मैंने इसमें जो है कस्टर्ड पाउडर जो है दूध के अंदर हल करके वो मैंने डाल दिया था। अब ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया। फिर मैंने इसकी लो फ्लेम करके 8 से 10 मिनट इसको कुक करके अब इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब ये 1 kg से थोड़ा ज़्यादा बीफ है, इसको मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद 2 मीडियम साइज़ की आनियन कट करके इसमें डाली है। 1 स्पून जी इसमें मैंने कूटी हुई अदरक डाली, 1.5 स्पून मैंने इसमें सॉल्ट डाला, 1 स्पून रेड चिली पाउडर डाला है, और 1 स्पून ही टर्मरिक डाली है। 6 से 7 जवे लहसुन के डाले हैं, जो कि देसी लहसुन था, और बस उतना पानी डाला जितने में ये अच्छे से डीप हो गया था। बस इसको ऊपर से मैंने कवर अप कर दिया था फुल फ्लेम पे। जब इसको उबाल आया इसकी फ्लेम लो करके 20 से 25 मिनट में ये अच्छे से गल गया था। बस इसका पानी ड्राई करने के बाद फिर मैंने इसमें कटे हुए 2 स्मॉल साइज़ के जो है ना वो टमाटो डाले। बस इसको फिर कवर कर दिया। जब टमाटो गल गए तो फिर इसमें मुझे जितना पानी शोरबे के लिए चाहिए था वो डाल के अब इसको कुक होने के लिए रख दिया है। अब ये जी अब कस्टर्ड जो है वो रूम टेम्परेचर पे हो गया था ठंडा, और अब भी मैंने एक बाउल लिया है इस तरह का, और इसके अंदर मैंने फर्स्ट लेयर जो है वो इस तरह कस्टर्ड की लगाई। उसके ऊपर जी ये मैंने बिस्किट इस तरह चॉकलेट बिस्किट लगा दिए थे, और ये जी लगा के इसके ऊपर फिर मैंने जो है वो कस्टर्ड जो है वो उसकी लेयर लगाई। और बस लास्ट में जो है ना वो मेरे पास से काजू और बादाम पिसे हुए थे, उनसे कर लिया था इसको गार्निश। और स्पेशली बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आया था। तो ये जी हमारा जो कस्टर्ड था फिर मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था फ्रिज में। अब जी मैं बनाने जा रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन शशलिक, जिसके लिए मैंने बाउनलेस चिकन लिया 1 kg, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद क्यूब की शक्ल में कट कर लिया। 1 स्पून जी मैंने इसमें डाला है चिकन पाउडर, और चिकन पाउडर जो है वो ऑप्शनल है। 2 स्पून जी मैंने इसमें डाला है मैदा, 1 स्पून ब्लैक पेपर डाली, और 1 स्पून जी मैंने इसमें सॉल्ट डाला, 1 एग डाला है। बस ये सब चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छे से जो है वो मैरिनेट कर लिया था। 8 से 10 मिनट का इसको सिर्फ रेस्ट दिया, क्योंकि मेरे पास टाइम जो है वो बहुत शार्ट था। आप इसको ज़्यादा देर भी मैरिनेट करके रख सकते हैं। बस जी फिर ऑयल जो है आपका ज़्यादा जो है वो गर्म नहीं होना चाहिए, बस मीडियम फ्लेम पे आपने इसको इस तरह से फ्राई कर लेना है। बहुत ही मज़े का ये फ्राई हुआ था, और बिल्कुल परफेक्ट जो है वो फ्राई हुआ था। और उसके बाद जी फिर अब मैंने जो है वो लहसुन लिया है, ऑलमोस्ट कोई 12 से 15 जवे था, जो मैंने इस तरह चाप कर लिया था। बस ये ऑयल थोड़ा तेज़ गर्म हो गया था, डालते साथ ही इसमें थोड़ा सा कलर चेंज हो गया था। बस लहसुन का अपने कलर चेंज नहीं करना, जस्ट सोते करना है, और साथ ही जो है ना आपने वेजिटेबल्स 1 बाय 1 करके शामिल कर देनी है। अब जैसे ये हमारा चिकन मैंने कट किया था, इसी तरह क्यूब की शक्ल में मैंने ये वेजिटेबल्स भी कट की थी। सबसे पहले जी मैंने इसमें शिमला मिर्च डाली, और फिर जी मैंने इसमें आनियन डाली, और 2 स्पून जी मैंने इसमें सॉल्ट डाल दिया था। और आपने फुल फ्लेम पे जी वेजिटेबल्स को लाइट आपने उनको कुक करना है। अगर आप इसको मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे तो ये वेजिटेबल्स जो है वो पानी छोड़ेंगी। अब मैंने इसमें कोई 6 to 7 स्पून जो है वो चिली सॉस डाली थी।
2 से 3 स्पून जी मैंने इसमें सोया सॉस डाली है और 1 बाउल जो है ना ये केचप का डाला और 1 स्पून जी इसमें मैंने ब्लैक पेपर डाली है। बस फुल फ्लेम पे इसको 2 से 3 मिनट मैंने कुक करने के बाद अब ये जी जो फ्राई किया हुआ कि चिकन था ये डाल दिया और साथ ही ये जी जो क्यूब की शक्ल में कट किए हुए टमाटो थे वो मैंने इसमें डाल दिए। बस ये डाल के इसको मैंने कोई मेरे ख्याल से 2 से 3 मिनट ही इसको कुक किया होगा फुल फ्लेम पे। और फिर जी मैंने इसमें आप ये देख सकते हैं सिरका डाला है, कोई 1.5 स्पून डाला होगा। और ये चीज़ें जी मैं अंदाज़न इसी तरह डालती हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो है वो मेजरमेंट हमेशा बिल्कुल परफेक्ट ही रहती है, कोई चीज़ कभी कम ज़्यादा नहीं हुई। अब ये 2 स्पून मैंने मैदा 2 स्पून ही कॉर्न फ्लोर जो है वो पानी के अंदर हल करके डाला है। बस ये अब इसको 2 से 3 मिनट ओपनली फुल फ्लेम पे कुक करना है। साथ जी मैंने चावल बॉईल करने के लिए रखा था पानी, उसमें जी उबाल आने वाला था, 2 स्पून सॉल्ट डाला, साथ ही चावल डाल दिए हैं। इधर जी मैंने क्रीमी वाइट सॉस पास्ते के लिए जी डाला था ऑयल के अंदर 2 स्पून लहसुन अदरक, और जब उसमें प्यारा सा कलर आया तो ये जी मैंने इसमें डाल दिया है चिकन। और चिकन जी मैंने छोटा छोटा जो है वो पीसीस में कट करके डाला है, ये आप देख सकते हैं अच्छे से गल गया था। बस इसमें मैंने थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ी सी ब्लैक पेपर डाल के इसको कुक करके बस इसको निकाल लिया मैंने एक बाउल के अंदर। इधर जी जो ऑयल 2 स्पून के लगभग जो कुकिंग ऑयल था जिसके अंदर मैंने ये चिकन जो है वो फ्राई किया है, उसी के अंदर जी मैंने डाला है ये ब्लू वाइन मक्खन था। 2 से 3 स्पून जो है वो मैदा डाला और इससे जब प्यारी सी खुशबू आना स्टार्ट हो गई तो इसमें जी ओपनली 1.5 kg दूध डाला, लेकिन एकदम सारा दूध नहीं डाला, थोड़ा थोड़ा करके डालना है क्योंकि अगर एकदम डालेंगे तो गुठलियाँ बन जाएंगी। फिर ये क्रीम का पैकेट डाला, क्रीम आप घर की भी डाल सकते हैं और बाज़ार की भी कौन से भी क्रीम आप डाल सकते हैं। बस ये उसके बाद फिर मैंने इसमें ब्लैक पेपर 1 स्पून डाली, 1 स्पून ही मैंने इसमें चिकन पाउडर डाला, 1 स्पून के लगभग मैं इसमें ऑर्गेनो डाला, 1 स्पून सॉल्ट डाला और साथ ही इसमें जी चिकन डाल दिया था। बस ये चिकन डाल के और साथ ही जी फिर मैंने जब ये थिक होना स्टार्ट हो गया तो ये जी मैंने इसमें डाल दिया है बॉयल्ड मैक्रोनी। और बस ये जी चटपटा कुछ थोड़ा कम लग रहा था, बस ये लास्ट में मैंने इसमें चिली फ्लेक्स थोड़ी डाली और ब्लैक पेपर डाल के बस अच्छे से इसको जो है वो मिक्स कर लिया था। अब ये हमारी मज़ेदार सी क्रीम वाइट सॉस पास्ता था रेडी। अब जी सब चीज़ें ऑलमोस्ट जो है वो डन थी। बस अब ये रोटियां जो हैं वो भी मैंने ऑलमोस्ट लगा ही ली थी। बस ये 1-2 रोटियां तंदूर के साथ जो हैं बस ये अब उतारने वाली रह गई थी, बस ये उतारी। उसके बाद जी फिर मैंने जो है वो सर्विंग बॉल्स में निकालना स्टार्ट किया और मेरी सिस्टर ने जी लगाना स्टार्ट किया। बच्चियां जो हैं वो थोड़ा गपशप में बिजी थी, वरना हम ये बच्चों से ये वाला काम करवाती होती हैं। बस ये अब हमारी रोटियां भी जो है वो रेडी थी। और ये था जी हमारा चिकन शाशलिक। अच्छा जी स्पेशली जो दोनों चाइनीज़ डिशेस थी, चिकन शाशलिक और क्रीमी वाइट सॉस पास्ता, बहुत ही मज़े का बना था, हमारे बच्चों को बहुत पसंद आया। और स्वीट भी, क्योंकि स्वीट जी स्पेशली उसमें जो है मैंने डाले थे जो चॉकलेट बिस्किट थे वो, तो जिसकी वजह से बच्चों ने काफ़ी जो है उसको भी पसंद किया। और जो बड़े थे जी हमारे मियों यानी मेरे हस्बैंड और मेरी सिस्टर के, उन दोनों ने तंदूर की रोटी के साथ बीफ जो है वो उनको पसंद आया। खैर इस तरह जो है वो सब चीज़ें ही मज़े की बनी थी। बस ये अब ये खाना वाना जो है वो कम्प्लीटली लग चुका है। बस उसके बाद फिर हमने सब ने मिल बैठ के खाना खाया। बस मेरी सिस्टर ने बच्चियों को बैठा दिया था नीचे कि वो नीचे इजी होके बैठ के खाएं। और बस खाने वाने के बाद जी फिर हमने 12 साढ़े 12 तक गपशप लगाई और उसके बाद जी बनाई फिर चाय। और चाय के साथ जी ये मेरी सिस्टर लाई थी केक और ये जी हमने किया एंजॉय। और ये था जी मेरा आज का दावत व्लॉग। आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए अल्लाह निगहबान।